फाइनली सो गाइस आ जाते हैं आप लोग एक नेक्स्ट ब्लॉग में। बहुत ही अच्छा इधर का व्यू है, बहुत ही अच्छा नज़ारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। आप लोग को हम इधर का बैक का सीन दिखा दे रहे हैं, कितना अच्छा व्यू है इधर का, देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा नज़ारा लग रहा है इधर का। ये हम लोग के सोनभद्र के साइड में पड़ता है, एक छोटे से विलेज में जो है। यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छा व्यू लग रहा है हमें जो है। यहाँ पर आने के बाद हम भी सोचे जो है आ गए तो एक वीडियो बना लिया जाए तो हमारे यूट्यूब दोस्तों के लिए। तो आप लोगों को अगर वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट और लाइक करिएगा, और भी ऐसे ही वीडियो आप लोगों को हम दिखाते रहेंगे। वीडियो को जो है आप लोग शेयर और भी कर दीजिएगा अगर अच्छा लगे तो, और सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को। लाइक और सब्सक्राइब भी गाइस कर दीजिएगा जो है। हम आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत करते हैं जो है नया